भाई ये रहा कट्टा, दूसरा खुल गया था तो मैंने कहा इसलिए दिखा दूँ। बहुत बढ़िया दाना आता है भाई ये जोड़े वालों के लिए। तो ये देखो इसमें सारी तरीके की चीज़ें हैं, देखो कितनी चीज़ें हैं। अभी डालूंगा जोड़े वालों को। ये देखो भाई ले आए और जोड़े वाले खाएंगे भी कितने तरीके से माशाल्लाह से। ओह सीधे था। हाँ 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 हाँ। ये देखो ये देखो, ये सारे कबूतर अपने जोड़े वाले खुले हुए हैं अभी। ये देख लो, पहले बच्चे वालों को खोल के खिला देता हूँ, उसके बाद खोलूँगा वो जो अंडे वंडों पे हैं। ये देखो भाई अभी आधे ही जोड़े खुले हैं कम से कम, जिनके बच्चे हैं। पहले ये खा लेंगे फिर नहीं तो परेशान होता है ना कबूतर, इसके 10 मिनट बाद 15 मिनट बाद खोल दूँगा अंडे वाले सारे, तो सारा चट कर जाएंगे अभी के अभी। ये देखो उनको भी यही लगाता हूँ ज़्यादातर, दाना मिक्स कर देता हूँ। देखो ये हैं कुछ जोड़े अपने देसी हो गए और वो